और ये राइडर लेटे पड़े जमीन पे, निढाल हो चुके हैं ये। सो आई गेस द लैंडस्लाइड हैज बीन क्लियर्ड अप। अरे तेरी तो, अरे क्या जगह है यार ये, इसमें बाइक ना फिसलती है साली टायर्स पे ना ऐसे। ऑल क्लियर नाउ, लेट्स गो डाउन टुवर्ड्स सरचू, द सरचू ग्रासलैंड्स वेयर वी सी अ लॉट ऑफ कैंप्स एवरी ईयर। टाइगर टाइगर है भाई, सरचू चला दो सरचू में, मैन क्रेजी, दिस इज फन। The only issue here is the sudden ups and downs that you get. You need to be aware of those. Otherwise, this is a runway at 40,000 feet. Oh, the exhaust of the Tiger feels so pure. Revving the engine out. Late to 68 kilometers. Wow. This is life, guys. This is life. This is crazy! Woo! What a scenery! Woo! Oh! Oh yeah! आंटी पुलिस बुला लेगी, पार्टी यूं ही चलेगी, पार्टी यूं ही चलेगी, पार्टी यूं ही चलेगी। So guys, I've been here like a good 6-7 times on this highway, and these structures on the left in the valley on the other side, those conical structures, how beautiful do they look? Every time they mesmerize me. The beauty of this place just before Sarchu is something to behold forever. This is an experience of a lifetime for most people, and I have been fortunate enough of doing this every year for the last 6-7 years. Baith de yaara, ja tere sang yaara, o pehn de yaara. Is jagah pe to pehli baar aa raha hu main bike leke, maza aa raha hai yaar. Oye aa ja oye, o bilkul ledge pe khade karte drone nikal hi lete, main to kehta hu yaar. Oh wow. रुक जा रुक जा, फक यार ही गलत जगह रुक गया मैं। ओ बच गए, हाँ ओ भैया। सो
फाइनली वी आर एट द हिमाचल ले बॉर्डर आफ्टर दोज टू स्मॉल वाटर क्रॉसिंग्स. एक्चुअली देयर वर अ लॉट ऑफ बिग स्टोन्स इन दोज क्रॉसिंग्स एंड द वेट ऑफ द टाइगर ain't easy to manage, especially for someone who does this maybe like twice a year. Let's see what happens here. We might need to get a rapid test done. तू रॉक पे फंस गया था? वो टर्न भी था साथ में, तो वो एस मतलब जहाँ फंसा था वो यू ऊपर भी जा रहा था, टर्न भी था, तो मेरे को लग रहा था टॉपल ना हो जाए साली, इसलिए मैंने कहा रुक जाता हूँ. So guys, here we are at the Himachal Ladakh border, and from here Leh is 251 kilometers, out of which 115-120 should be easy, but the remaining 115-120 are going to really test us out, especially this desert storm that we are going to encounter in the next 10 minutes. Hanle is 403, Loma is 355. This is the paradise that bikers come to see every damn year. The altitude, by the way, of Sarchu is close to 14,500 feet on the Leh Manali highway. This is the second place after Jispa where you can probably stay for a night, but not the most comfortable one. It started, guys. The desert storm has started. I think one last section of paved road, after which we'll have to brave that desert storm. Have they made a road here? I can clearly see the uprooted road on the left side, parts of the debris. But do we have a road here again? Last time around, if I remember correctly, we were on proper off-road trails. We were coming from here. What has happened? In the last 2 months, have they improved it? Bhai, ye left mein dekh raha hai na? ये था पहले रास्ता सारा, इन्होंने रोड बना दी 2 महीनों में. इसमें से आ रहे थे सारे, ये पूरा, ये समझ रहे, समझ नहीं आता, वो इधर ट्रेल दिख रही, वो ट्रेल दिख रही है तेरे को, इसी में चलना था पूरा. ये खोदी हुई थी, ये बना दी सालों ने दो महीने में. अभी थोड़े बहुत पैचेस आएंगे, मेन तो पंगा ही हट गया साला यहाँ से. अब तो नॉर्मल जैसे छोटी मोटी टूटी फूटी आती रहती है, चलती रहेगी. ये क्या है? मैं तो भाई इसे ऑफ रोड मोड पर डालना पड़ेगा रुक के. मैंने जल्दी तो नहीं बोल दिया या मुझे याद ही ना होगा यहीं से चालू होती हो. ओह फक्स, ये रोड सही है, ऐसे में मजा आता है. इधर सैडल करने हैं, हल्का फुल्का ग्रेवल जो शू शाह निकलती है. लेट्स गो. ये आवाज कितनी अच्छी लगती है ना. ले 244. दिस इज अभिनव भट्ट. चढ़ा दो, ऊपर आ गया ऊपर. कैसे टिके हुए हैं यार ये स्ट्रक्चर्स, अजीब से साले. ऐसा लग रहा है जैसे अप्पू घर में भूत बंगला में लास्ट में रॉक आता था ना एक, कभी भी गिर जाएगा. नीचे देख तू, रिवर बेसिन कैसा कैसे मेंडर कर रही है रिवर. एलुवियल सॉयल है बीच में. नहीं अभी मेरे बारे नहीं है तो अपनी याद है, मुझे ज्योग्राफी उस टाइम पे अच्छी लगती थी यार, मजा आता था पढ़ने में ज्योग्राफी. तो स्टेलेक्टाइल स्टेलेक्माइट पता नहीं क्या क्या होता था. राइडिंग इन अ डस्ट स्टॉर्म. This is much better than what I was expecting. The road from Sarchu to that bridge has been laid out like 80%, which means that you do not have to encounter those dust storms. Although I am dealing with one caused by this truck, with the tires spewing up all that dust, the riding gear will be in tatters, I'm sure, once we reach Leh today. No place to overtake this guy. Crawling on the tiger. हट जा चाचे, तनिक थोड़ी सी जगह दे दे भाई. Damn, he's giving me a dust bath.
whatever little I know, I'm trying to practice it. Oh, that is too much. Too much loose sand. Ah. Wow. And then just rev it. Thang is 64 kilometers from here. If we reach there by 4 p.m., it will be awesome. Pretty good, I should say. What the fuck, man? मैं तो आगे से नहीं ले जा सकते क्या? वाहे गुरु आखो वेट रखो पीछे. Slowly, slowly. No fuss. Slowly, slowly चला लो. कोई जल्दी नहीं है. गिरना नहीं है. निकल गए. थोड़ा सा लगता तो है. अरे ओ तेरी तो. वाह जी वाह. ओ अबे छोटे मिनी स्प्रेकर फ्रीड ब्रेकर आ गए. ओ मजे आ रहे हैं पैन. क्या ओ हाँ पैर पे लग रही है ना. एक सेकंड साइड वाला ट्रैक ले सकते हैं क्या थोड़ा कोई. लेफ्ट से रोड वाला आगे मिल नहीं रहा क्या? देखियो बवंडर है मिट्टी के यहाँ तो. रुक जा भाई की रुक गई. ये कौन गिरा सामने पिशार. ऑफ रोड प्रो दी भैन दी. ओ भाई ओए होए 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 पैर ढस रहा है पूरा. स्लो चलाओ यार. एक्सपल्स के चक्कर में उड़ाओ मत. मैं तो ये कह रहा हूँ. ओ ऐसा लग रहा है पैर मिट्टी में ढस गए हैं. ओह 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 आधा आधा धीरे धीरे. ओ ये तुषार गिरा है. अभी नव इज गोइंग टू पिक हिम अप. ये सीन है. रुक जा तो रुक जा वहाँ पे अगर तेरे को जगह सही मिल गया तो. ओ मैन ओ भाई एक्सपल तो पूरी मिट्टी में पिरो दी उसने. रुक जाओ एक सेकंड रुक. हैं मिट्टी चली गई मुंह में. भाई तू इमेजिन नहीं कर सकता एक्सपल्स की हालत क्या हुई है. भाई ऐसे लग रहा है मिट्टी में नहा लिया पूरी. टैंक पूरा टैंक का कलर नहीं दिख रहा. भाई क्या कर रहा है? एक मिनट एक सेकंड. मैं मोड़ूंगा कैसे? यहां ले जाते हैं. ये सीधा है. एक बार को निकालने निकल लेंगे. साथ में पकड़ के निकलवा लो. आगे कर. इतने रैली टायर लगाए इनकी पैन दी. चलो आगे. नहीं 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 इसको इसको इधर ये पार कर लेंगे तो सही हो जाएगा. रुक जा चला ऐसे. चलो निकालो. एक्सपल्स की हालत देखो यार. मैं तो फर्स्ट गियर में ला रहा हूँ इसकी. सुनो सुनो जहाँ तू खड़ा है वहाँ ठीक है क्या? एक्सपल्स का आगे स्पीडोमीटर देख यार. आगे ठीक है. ये ठीक है जगह. हाँ उसकी लेकर आया हूँ उठा के. न्यूट्रल पे डाल ठीक है. और M दबा. M आगे M बटन होगा क्लस्टर में. उससे ऑफ रोड मोड पे आ जाएगी. एक सेकंड रुक.
हाँ देख, रोड से ऑफ रोड हो जाएगा और दो बार दबाएगा तो कस्टम में आएगी जिसमें सब कुछ ऑफ है। लेट्स गो गाइस, लेट्स गो, दिस इज अ प्रॉपर स्किल टेस्ट। डीप सैंड इन बिटवीन, प्रैक्टिसिंग, ट्राइंग नॉट टू फॉल। दिस इज अ वेरी ट्रिकी टेरेन, लॉट ऑफ सैंड। आई एम नॉट अ प्रो गाय, सो फॉर मी दिस इज लाइक टफ।